रहता है। घर के अंदर रहने वाली बिल्लियां ज्यादा सुरक्षित रहती हैं और यही वजह है कि इंडोर कैट्स आम तौर पर ज्यादा लंबी उम्र जीती हैं। नंबर 3, बिल्ली का खेलना बहुत जरूरी है। खेलना सिर्फ मजा नहीं बल्कि एक पूरी एक्सरसाइज है। खेलने से बिल्ली के मसल्स मजबूत रहते हैं, दिमाग तेज रहता है और दिल स्वस्थ रहता है। ये उसके स्ट्रेस और बोरियत को भी दूर करता है। कोशिश करें कि रोजाना कम से कम 15 से 20 मिनट अपनी बिल्ली के साथ खेलें। जब बिल्ली खेलती है तो उसका शिकारी वाला नेचुरल इंस्टिंक्ट जागता है और यही उसे शारीरिक और मानसिक रूप से फिट रखता है। आपकी बिल्ली की कितनी एज मुझे कमेंट में जरूर बताइए।